सो है गाइस, वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। मेरी 2023 की है दोस्तों, मेरी फर्स्ट ब्लॉग। वैसे दोस्तों मैं खेती और किसानी का काम करता हूं दोस्तों, और मैं जिस जगह वीडियो बना रहा हूं यही मेरा घर है। आप लोग देख सकते हो दोस्तों। आप लोगों से झूठ तो बोलना नहीं है, जो है वो सच्चाई है। तो दोस्तों आप लोग एक बार मेरे को सपोर्ट कर दो दोस्तों, भाई का ये प्यार ज़्यादा से ज़्यादा दो इस वीडियो में। दोस्तों परिचय की बात करूं तो मैं उत्तर प्रदेश लखीमपुर खीरी का रहने वाला हूं, और मैं दोस्तों पढ़ाई की बात करें एजुकेशन की, दोस्तों मैं 8 तक पढ़ाई किया हूँ। उसके बाद में